बदलते मौसम में अक्सर जल्दी ठंड पकड़ लेता है। जितना भी एंटीबायोटिक्स ले ले फिर भी बार बार उबर के आता है। इसलिए हमारे दादी नानी के सदियों पुराने घरेलू उपचार बहुत ही इफेक्टिव रहता है और मैं खुद इसे आजमाती हूँ, इसलिए सोचा इसे आपके साथ शेयर कर लूँ। तो चलिए बनाते हैं बढ़िया सा घरेलू नुस्खे सर्दी खांसी जुकाम के लिए। नमस्कार दोस्तों, हैबास किचन हिंदी में आप सबका स्वागत है। पहले बनाएंगे आयुर्वेदिक काढ़ा। सिलबट्टे में लेंगे 1 चम्मच काली मिर्च, 2 इंच सौंठ, 1 इंच दालचीनी, 4 इलायची, 6 लौंग, 1 बड़ा चम्मच साबुत धनिया, 3/4 बड़ा चम्मच जीरा, 1/4 चम्मच अजवाइन और इसे कूट लेंगे। इस काढ़ा से कोई साइड इफेक्ट नहीं है, बल्कि ये आपके इम्यूनिटी सिस्टम को इम्प्रूव करता है। इसे पाउडर बना के आप एयरटाइट डिब्बे में स्टोर करके रख सकते हैं। कषाया पाउडर तैयार है। अब पतीले में लेंगे 1 लीटर पानी, इसमें कषाया पाउडर डालेंगे और अच्छे से मिलाएंगे। इसे 10 मिनट के लिए उबालेंगे। ये काढ़ा थोड़ा स्पाइसी रहेगा। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसमें थोड़ा दूध मिलाएं। पानी में सारा स्वाद सूख चुका है। अब इसे हम छान लेंगे। इसे गरम गरम ही सर्व करें। सर्दी खांसी जुकाम के लिए बहुत ही बढ़िया है। अब हम बनाएंगे लेमन सूप। कढ़ाई में लेंगे 2 चम्मच तेल, 2 इंच बारीक कटी हुई अदरक, 4 बारीक कटी हुई लहसुन की कलियां और अच्छे से भून लेंगे। लहसुन और अदरक आपके सर्दी जुकाम को जल्दी रिकवर होने में मदद करता है। अब इसमें डालेंगे 3 बड़े चम्मच कटा हुआ शिमला मिर्च, 3 बड़े चम्मच कटा हुआ गाजर, 3 बड़े चम्मच स्वीट कॉर्न, 2 बड़े चम्मच कटा हुआ स्प्रिंग ऑनियन और 2 मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। आप यहाँ पे आपके पसंदीदा कोई भी सब्जियां ले सकते हैं। जब ये खुशबूदार हो जाए इसमें 1 लीटर पानी डालेंगे, साथ ही 3/4 चम्मच नमक, आधा चम्मच कूटा हुआ काली मिर्च और अच्छे से मिलाएंगे। हो सके तो इसमें ज़्यादा लीफी वेजिस डालें, बहुत ही फायदेमंद रहेगा। सब्जियों को बारीक काटें ताकि ये जल्दी पक जाए। इसे 10 मिनट के लिए अच्छे से उबालेंगे। अब इसमें डालेंगे 2 बड़े चम्मच हरा धनिया, आधा नींबू के रस और अच्छे से मिलाएंगे। सारे स्वाद सूख चुका है। नींबू सूप तैयार है। इसे गरम गरम ही सर्व करें। इस सूप से सर्दी जुकाम में होती हुई कमजोरी दूर हो जाती है। अब हम बनाएंगे गोल्डन मिल्क। पतीले में लेंगे 2 कप दूध, इसमें डालेंगे 1/4 चम्मच हल्दी, आधा चम्मच कूटा हुआ काली मिर्च और अच्छे से मिलाएंगे। ये ड्रिंक एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी भी है। इसमें एक अच्छा सा उबाल आने देंगे। हल्दी हमारे मेमोरी और ब्रेन फंक्शन को इम्प्रूव करता है। हल्दी वाला दूध तैयार है। तो दोस्तों, अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और रेसिपी के बारे में हमें कमेंट करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।